नमस्कार फ्रेंड्स, उमेश के वीडियोस को आपन को स्वागत। फ्रेंड्स, वीडियोटी भल लगिले निश्चय गोटे लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। चलतु जाणीने खबर। 7 सेकेंडर भूमिकंप झटकार 7 मृत्यु, शताधिक घर माटी मिशिला। शक्तिशाली भूमिकंप झटकार थरी उठी इंडोनेशियार सुलावेसी द्वीपपुंज। एठारे अनेक बड़ बड़ बिल्डिंग और प्रतिष्ठान भुशुड़ी पड़ी। वर्तमान सुधा भूमिकंप 7 जनकर मृत्यु घटी बेले शताधिक लोक निखोज हो जाइछन्ति। तेबे आगुक मृत्यु संख्या वृद्धि पाइबार आशंका प्रकाश पाइछि। स्थानीय समय राति गोटाए बेले भूमिकंप झटका अनुभूत हेबा परे हजार हजार लोक सेमानक घर छाड़ी सुरक्षित स्थान को दौड़ी आसिथिले। भूमिकंप 60 रु अधिक घर माटी मिशि जाइछि। तेबे भूमिकंप झटका 7 सेकेंड जाए अनुभूत होइतिले हें एजाएं सुनामी आसिबार कौनसी आशंका प्रकाश पाई नाही। उद्धारकारी दल घटनास्थल में पहुंची लोकों हस्पिटाल नेबा आरंभ कर। सूचना अनुसार भूमिकंपर केन्द्रस्थल उत्तर पूर्व माजेन सहर ठारू 6 किलोमीटर दूर। रिक्टर स्केल यार तीव्रता 6.2 रही जमापड़ी। प्राथमिक रिपोर्ट सरकार कहते भूमिकंप माजेन सहर सबुठू अधिक प्रभावित होती। एठारे 4 जनकर मृत्यु घटी बेले 637 जन आहत होती। सेहीपरि पड़ोशी मामुजुरे भूमिकंप 3 जनकर मृत्यु होती और 24 रु अधिक लोक आहत होती। एकाधिक आवासिक बिल्डिंग सह 2टी होटेल और राज्यपाल ऑफिस और गोटे मॉल भूमिकंप झटकार क्षतिग्रस्त होती। मामुजु को संजोग कर गोटे ब्रिज भुशुड़ी पड़े एठारे जोगाजोग विच्छिन्न हो जाइछि। यहाँ पूर्व गुरुवार एठारे 5.9 तीव्रतार भूमिकंप झटका अनुभूत होता। एकाधिक घर क्षतिग्रस्त होता। तेबे फ्रेंड्स, आशा करुच्ची आपण मानक वीडियोटी निश्चिंत पसंद आसीथिबो। तेबे एही भूमिकंप को नहीं आपनक निश्चिंत मतामत कमेंट करी जणांतु। वीडियोटी पसंद आसीथिले एहाकु गोटे लाइक करिवे, चैनल को सब्सक्राइब करिवे। धन्यवाद।